सब भाई बहुत अच्छा मजा है भाई। और क्या मिल गया भाई पानी में? भाई पानी का अच्छा आ रहा है भाई, तो अच्छा लग रहा है यहाँ पर रहने को। पानी देखते मिलेगा नहाने का मजा आएगा। बड़ी बड़ी मछली, छोटा बच्चा, खतरनाक है केसे कर दिया। क्या करने वाला है? ऐसे बात करते हैं मुझे पता नहीं किसी बात करते हैं। छोड़ दिया पानी में। क्या देखा? कहाँ पे खतरनाक है भाई। अरे भाई कैसे बता रहे हैं? क्या करने वाला है? इसको अंदर है, इसको भी इसको मिलेगा बहुत फिर क्या रखना इसको वो भी ढूंढ रहा है क्या क्या मिलेगा क्या। वो तो मिल गया, उसको भी मिल गया। उसको पता चल गया क्या करने वाला है।
मन में लड्डू फूटता लगता अच्छा है भाई। उनको सब पता है कि ये लेना है, एक तो उठा के ले नहीं सकता ना। मन कर रहा है जगह में पहुंच गया। समझ गया, जुगाड़ करने गया वो, लकड़ी लेके गया। ट्रेडिशनल हम लोग कितना ऑयल मसाले वगैरह ये लोग तो इसलिए तो स्ट्रॉन्ग हो गए जंगली लोग। ज़्यादा टाइम लगेगा, 2-3 घंटा लग जाएगा पकने में। इतनी मिर्ची कौन खाता है भाई? लाल लाल मिर्ची है भाई। जब मिर्ची खाने का सुबह के टाइम पता चल जाता है मिर्ची खाने का क्या होता है। ये लोग कैसे रहते हैं? ट्रेडिशनल स्टाइल बहुत। ओ भाई सारी मिर्ची भाई, तुम्हारा बजट कितना खराब हो गया है। डाल दिया। मेरा मुंह में पानी आ गया है। ऐसे खाना कौन छोड़ के जाएगा भाई? मिर्ची का बहुत ज्यादा मिर्ची है ना। मेरा मुंह में पानी आ गया है।
खा लेंगे दोनों भाई। इसमें नमक भी नहीं, कुछ भी नहीं, कैसे खा लेते हैं? वाह खा रहे हैं। ओ भाई देखो भाई, अच्छा है, इसको भी खा के देखेंगे क्या कर सकते हैं। ओ भाई